क्या तुमने सुना जब भी हम हड्डियां चटकाते हैं तो ये आवाजें क्यों आती हैं? तो देखो, अपनी हड्डियों में होते हैं जॉइंट और जॉइंट के अंदर भरा होता है लिक्विड। लिक्विड का नाम तुम पढ़ लेना, आगे मैं बता देता हूँ। इस लिक्विड का काम ये होता है अपनी हड्डियों को स्मूथ करना, फ्लेक्सिबल करना और हड्डियों को टकराने से रोकना। जब भी अपन फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या हड्डियों को खींचते हैं तो इस लिक्विड के अंदर बबल बन जाते हैं, और जब भी अपन हड्डियां चटकाते हैं तो उस बबल के फूटने की आवाज आती है। और भाई कुछ लोगों का मानना है जब हड्डियां चटकाते हैं तो हड्डियां खराब होती है। ऐसा कुछ नहीं होता भाई, फ्री के फटाके जितने फोड़ने उतने फोड़ लो।